से कहते हैं हम पैदल यात्रा में जाता है तो कहे कहते दीवाना हो गया कोई तो मोटर गाड़ी से जाता है कोई तो रेलगाड़ी से जाते हम तो बाबा जी के दीवाने हम पैदल ही जाएंगे परवाने के बाद जैसे रोशनी के पास करवाना खचा चला जाता है तो रोश लोक देते है उसकी मौत आई है लेकिन परवाना ही जानता है रोशनी से मिलने का क्या मजा है वैसा ही हम दीवाने जाते हैं हम दीवाने जाते हैं पैदल जाने से मिलने का बाबा का क्या मजा है तो दीवाना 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 दीवानी दा दा दा। दा। चार तारीख चार जनवरी की तारीख नजर आती है हमें तो इतिहास लगी रहती है शेगा पैदल बाबा जी के दर्शन से छुट्टी मिले न मिले उसकी कोई चिंता पास में पैसे होना उसकी कोई परवाह एक ही चीज जाते शेगा पैदल बाबा जी के दर्शन हम बाबा जी के That's <laughs> what पालकिया निकलती है यू तो मुंबई से बहुत सारी पालकियाँ निकलती हैं कोई बल्ला से जाता है कोई चंदवर से जाता है कोई नासिक से जाता है तो कोई पालघर से जाता है हम तो जाएंगे तो जाएगी शांति नगर से, से बाबा जी के मंदिर से ही जाएंगे क्योंकि यहाँ सब बाबा जी के दीवाने यहाँ तो पचहत्तर साल के बुजुर्ग भी चलते हैं महिला भी चलते हैं और दीवाने भी चलते हैं एक से एक समंदर में जैसे मोती है वैसे हमारे पालकी में एक से एक बढ़कर मोती है जिसका कोई अंत नहीं है क्योंकि ये सब बाबा जी के जैसे पालकी की पद यात्रा शुरू होती है ना हमें खाने का होश है ना ठंड का होश है ना सोने का होश है हम तो एक इसी जाते सेवा पैदल बाबा जी के दर्शन बाबा जी के साथ

कोई भजन सुने ना कोई उसकी चिंता हम तो एक ही चीज हैं हमारा भजन बाबा सुन रहे हैं और हम बाबा जी के गाए तो हम सब बाबा जी के बादा, बादा चाहे कितनी तकलीफ के बाद जब हम समाज मंदिर से गांव पहुंचते हैं चाहे कितनी भीड़ हो उसकी कोई चिंता नहीं है, चाहे कितनी लंबे कतारें उसकी कोई परवाह नहीं है। जैसे हम समाधि मंदिर पहुँचते हैं तो ऐसा महसूस करते हैं कि बाबा हमसे बातें करते हो हमारे जख्मों पे मलम लगाते हो ये सब कौन महसूस कर सकता है एक दीवाना ही महसूस कर सकता है तो हम सब बाबा जी के दिवाना दीवाना तो बाबा का दीवाना दोस्तों दोस्तों बनना है तो बाबा के दीवानों बनो। निगरना क्या होगा मिट्टी ना परवाना खाना पीना घूमना पीना और अपने घर को ले जाना सवर्थ सतगुरु सी जया